कुछ नया एक्सपीरियंस करने के लिए हमने वियतनाम में बास्केट बोट राइड करी। अब भाषा तो समझ आ नहीं रही थी। इन्होंने एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस बोल बोल के मुझे स्टंट वाली बोट पे बिठा दिया और फिर जो ये बोट गोल गोल घुमाई इस बंदे ने, भाई इतनी गोल घुमाई कि मुझे सब कुछ गोल गोल दिखने लग गया। अब इतना गोल घूम गया कि मजा आने लगा। अबे ये क्या, रोक दी बस। ओहो, अब क्या करें, देसी होने का फायदा उठाते हैं। तो फिर देसी होते हुए कम पैसे में ज्यादा की डिमांड तो करनी बनती है।